मजार थी यहाँ जेसीबी चलाई गई है अखवंतपुर में, क्या मामला है? ग्राम अखवंतपुर में आज जो मजार पे जेसीबी चलाई गई है, ये शासन से प्राप्त निर्देश व जिलाधिकारी महोदय संभल और उप जिलाधिकारी महोदय संभल के निर्देशन में हमारी एक राजस्व टीम गठित की गई है, जिसमें मौके पर आकर के जो रोड की ज़मीन है हमारी सरकारी सड़क की, जो कि ऐचौड़ा कम्बो से और ये भवालपुर मार्ग तक है, जिस पर ये अवैध मजार थी, जिसको आज नापतोल करके ग्राम प्रधान जी की उपस्थिति में, चौकी इंचार्ज की उपस्थिति में उसको हटवा दिया गया।